मंडू को शाबाश दें यार, सारे कमेंट में बोले शाबाश। वज़ीर आज़म भी रह चुके हैं, शेर खड़े हुए, अल्लाह माफ़ करे जी। अल्लाह। और ये इनके नायब सदर रह चुके हैं। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। आज जनाब मैं अपने एक नए व्लॉग के साथ हाज़िर हूँ और ये मेरा दोस्त उर्फ जॉनी लीवर मुँह छुपा के बैठा और ना आज मैं उकाड़ा जा रहा हूँ। तो जी गाइस, क्या हालचाल है? उम्मीद करता हूँ सब ठीक ठाक होंगे और काफ़ी दिनों बाद आपसे मुलाकात हुई। मैं अभी तक तो हूँ अपने आबाई गांव में, जो हॉस्पिटल जहाँ पे मैं इवनिंग टाइम देता हूँ। इसके बाद मैं जाऊँगा वहाँ पे उकाड़ा, और उकाड़ा DSU में ट्रेनिंग करता हूँ, वहाँ पे बेसिकली डिस्पेंसर कर रहा हूँ। और उसके बाद मैं आऊँगा वहाँ से वापस इधर शेरगढ़ में, और यहाँ पर दोबारा इवनिंग टाइम में टाइम दे रहा हूँ। और आपको देखकर बहुत ज़्यादा खुशी हुई है क्योंकि मैं दोबारा जनाब अगेन से आ गया हूँ आपकी लॉबी में। और आप देख सकते हैं जनाब हमारे यूट्यूब चैनल अदील लाइफ, इसको लाइक करें, सब्सक्राइब करें और देखें आज की नई ताज़ी वीडियो। अब डेली से हमारा व्लॉग आया करेगा, ठीक है। और क्या मैंने बोलना था, मुझे खुद भी नहीं आप समझ आ रही। काफ़ी दिनों बाद कैमरा फेस कर रहा हूँ तो बड़ा अजीब सा लग रहा है कि पता नहीं अब क्या होगा यार, कोई कंटेंट नहीं मिल रहा था कि क्या बनाऊँ, लेकिन व्लॉग तो व्लॉग है। अभी मैं यहाँ पे वेट कर रहा हूँ, मेरा एक दोस्त आ रहा है, उसके साथ मैंने जाना होता है उकाड़ा की तरफ। और काफ़ी सर्दी है, मेरा इरादा था 3-4 कोट 5-6 रज़ाइयाँ साथ पे करूँ और भाग जाऊँ लेकिन ये है कि खैर सर्दी है तो क्या है, वहाँ पे जाना है तो अच्छे से रेडी शेडी होकर जा रहे हैं। उसका वेट कर रहा हूँ यार, बहुत लेट हो जाता है और मुझे अक्सर लेट जाना पड़ता है, लेकिन खैर कोई बात नहीं, वेट करते हैं और फिर आपको दिखाते हैं कि आज जनाब क्या हो रहा है। यार वेरी सैड कि मैं अभी तक इंतज़ार कर रहा हूँ, तकरीबन 9:30 हो चुके हैं, उनमें से कोई भी नहीं आया। मतलब आज जाना कैंसिल है। उकाड़ा का टूर दरा का दरा रहेगा। वो पंजाबी में मिसाल नहीं होती कि जनाब तिली तड़ाई रहेगी उत्ते मक्खी बह गई। मक्खी नहीं, मैं लगता मैं ही उत्ते मक्खी से बह गया तो सो यार अब यहाँ पे तो हम स्टे करेंगे। इधर आज आपको दिखाते हैं क्या रूटीन है हमारी हॉस्पिटल की। और उसके बाद आपको इंशाल्लाह ये आज बना रहा हूँ, आज है मंडे, आज मंडे है, सोमवार बाज़ार जाएंगे, आपको सोमवार बाज़ार भी दिखाएंगे। अच्छे वाले जनाब वो क्या होते हैं मॉल शॉल, यहाँ की जनाब ज़बरदस्त किस्म की सौगातें दिखाएंगे आपको। और अभी मैं ऊपर छत पे बैठा हूँ, चेयर शेयर लेके आया हूँ, ठीक है, और आराम कर रहा हूँ। सनशाइन हो रही जनाब, तो सन बात जिसे कहते हैं वो ले रहा हूँ। मज़ा आ रहा है कसम से ऊपर बैठने का, सुबह धूप लेने का अपना ही मज़ा अलग से यार ना। एक तो विटामिन D मिलती है, दूसरा जिस्म को ताजगी मिलती है, और मेरे जैसे बंदे को सबसे ज़्यादा धूप चाहिए होती है। आपको पता है? नहीं पता, बस आज मैंने बता दिया, और क्या चाहिए आपको। यार मैं इधर अभी आया हूँ बाज़ार में, मैंने सोचा कि ना जनाब के फ्री तो हैं ये, तो क्यों ना बाइक सही करवा ली जाए। और मैं यहाँ पे आया तो मुझे अजीब देखने को मिला है। ये जनाब उस्ताद मोहतरम परवेज़ अलाई साहब, और ये इनका शागिर्द है बंटू सच बंटू यार, बंटू का तारफ करवा बोलो, अब बोल है ये है मेरा बंटू शागिर्द, और ये बाइक को सही कर रहा है। इधर आ शागिर्द गैर कानूनी काम पकड़ते हुए करते हुए पकड़े गए। चलो काम पाना में बखान हाँ देखो जी, मट्टू की काम पा रहे हैं। मट्टू को ना नाट नहीं खुलता ना, मट्टू खोलना है किस दिन नाट भी खोल जाना। जिस दिन मट्टू खोल के उस दिन नाट खोल जाना है। तू हूँ बह गया, तुम समझ नहीं आती भी मैनू करना ठीक है क्या बात, उस्ताद हो नस गया यार, है को गल करना। ये यार ना मैं पाए दिन कसाने लगा था, और ना वो कह रहा है मट्टू के सही कसा जाता है मट्टू की तस्वीर लगाएंगे इसके ऊपर। आज मट्टू ने बनाई मेरे हैवा बाइक को होंडा 125 चार्ज बना दिए मंटू ने बहुत अच्छा काम किया, शाबाश मिल रही है मंटू को। मंटू बहुत अच्छा, क्या बात, अल्लाह इसको सलामत रखे। ताड़ियाँ मंटू ने बहुत अच्छा काम किया। मंटू इधर आओ, मंटू को शाबाश दें यार, सारे कमेंट में बोले शाबाश। बाद जनाब उस्ताद मोहतरम जनाब परवेज़ अली खटक साहब इन्होंने हमारी बाइक VIP तगड़ी तैयार कर दी है। अभी काम जारी सारी है। और ये शेरगढ़ में इनकी शॉप है, माशाल्लाह ऑटो वर्कशॉप, परवेज़ उर्फ चिनगी साहब एंड परवेज़ खटक साहब। वज़ीर आज़म भी रह चुके हैं,
शेर कटे गए। अल्लाह माफ करे जी। अल्लाह। और ये इनके नायब सदर रह चुके हैं। इधर देखें जनाब। बंटू। ए बंटू मियाँ, हे बंटू मियाँ। ये ब्लैक कोबरा और बंटू कोबरा। और इस वक्त अपने उस्ताद मोहतरम जनाब परवेज खटक के साथ मौजूद है खास। इस व्लॉग को करते हैं दी एंड। और यार ना मैं बाइक बनवा के अभी आ चुका हूँ दोबारा हॉस्पिटल में। आप जैसे कि देख रहे होंगे बाल सारे यार बाल बढ़ गए हैं, बाल भी कटवाने हैं। तो अभी जनाब ना इधर बैठा हूँ, साथ में चार्ज लगाया हुआ है मोबाइल, साथ में डॉक्टर बाबर साहब खाना खा रहे हैं और मैं पास बैठा हूँ क्योंकि मैंने खाना ऑलरेडी खा चुका हूँ। अभी आया था तो बाबर भाई ने नहीं खाया था तो वो खाना मंगवाया तो वो खाना खा रहे हैं। इस व्लॉग को करते हैं दी एंड। उम्मीद करता हूँ कि आपको पसंद आया होगा जैसा भी है। अभी तो इससे काम चलाएं यार, ठीक है। और वैसे भी अब कंटिन्यूसली व्लॉग आने हैं तो इंशाल्लाह नेक्स्ट व्लॉग इससे भी ज़्यादा बेहतर होगा। काफ़ी दिनों के बाद कैमरा फेस कर रहा हूँ तो ज़रा वो थोड़ी सी ना अंडरस्टैंडिंग नहीं हो रही, क्या हालात शरात ये वो कुछ भी, ठीक है। तो इस व्लॉग को करें जनाब लाइक करें, कमेंट करें, दोस्तों के साथ शेयर करें जितना हो सके। और कमेंट सेक्शन आपके लिए जनाब, उसमें कुछ ना कुछ कमेंट ज़रूर किया करें। हमारी हौसला अफजाई हो जाती है कि यार आपकी थिंकिंग कैसी है, या आपको व्लॉग कैसा लगा, या इसमें कोई इम्प्रूवमेंट होनी चाहिए, या क्या कमी थी, क्या ज़्यादा था, क्या कुछ था, ठीक है। दूसरा आज काफ़ी चिल किया, कुछ काम शाम किए, भाई आए हुए थे तो वो क्या उसका नाम था मंटू था, मंटू जनाब। मंटू से बाइक सही करवाई है, बाइक काफ़ी हद तक ठीक हो गई है। पहले तो बंजर ही लाओ था जनाब। तो अभी बाइक ज़बरदस्त हो गई, अभी उसका कुछ काम रहता है वो भी हमने करवा लेंगे। और मेरा दिल है कि आज जाके ना बाल शल कटवाते हैं और फिर नहाए शाएंगे और उसके बाद जनाब एंड करेंगे। और सुबह आपको मिलते हैं इंशाल्लाह नेक्स्ट व्लॉग में। इस व्लॉग को करें दी एंड, लाइक करें, सब्सक्राइब करें, फॉलो करें जनाब और सब्सक्राइब करें और कमेंट करें। अल्लाह हाफिज़, गुड बाय, मिलते हैं नेक्स्ट व्लॉग में। अदील लाइव व्लॉग्स चैनल।